Once again, I welcome you on behalf of MWC, Sandeep Jaiswalji. I think everybody knows you because we have seen you here so many times. So Sandeep Jaiswalji is a senior holistic health consultant, and he has a bachelor's degree in Ayurveda. And he has a postgraduate degree in preventive healthcare and a doctorate in natural medicine. He is the winner of the prestigious Muhammad Rafi Award and is trained in Indian classical music for a while. That is so nice to know about you, Mr. Jaiswal. So I think we all will enjoy your show. So now, please welcome, and you can present your presentation. Thank you. Hello. I am just trying to see how many people are there, and I'm saying a quick hello to everybody, whosoever has been able to join us today. And today's topic is about music and music's role in mental health. And I have myself seen how music helps in stress relief, in removing the negative thoughts, and how well it engages your mind into constructive, synchronized, thought process. And I have been into music since my childhood, but at a good level, the music which I, started singing at a good level was when I participated in one award function, which is held in North India every year. And roughly around 400 to 500 people participate in that competition every year. And I participated for the first time in 1994. I graduated out of medical school in 1993, and in 94, I was amongst these 400 plus people. I stood fourth in Muhammad Rafi Award competition. And then in 97, I participated again, and then at that time, I won the award. So this is what my musical journey is all about. And at that time, there was a ZTV team sitting in the audience without our knowledge, and they selected me out of some other singers, and we were invited in Delhi, Noida studios of ZTV, where we were auditioned, an extensive process of auditioning. And then we were called to Bombay. There I participated in the Punjabi version of Saregamapa, which was aired on ZTV network. And I reached the finals of that, and I was the first runner-up over there. But after that, the Doctors Association of our city of Punjab, everywhere, wherever there was a meeting, then in the end, there is some musical entertainment session. After the continuing medical education, they started calling that meeting instead of CME, continuing medical education. After that, they will start, now the CME 2 is going to start, and that is continuing musical entertainment, because Dr. Sandeep Jaiswal is there in the meeting. So they used to ask me to sing a couple of songs and this and that. So today we are going to talk about how music can actually help in health, physical health and mental health, both. Although the topic given to me by Uzma ji, thanks a lot for having me once again over here, and I really enjoy sharing whatever I know with the Malton Women Council's members, wonderful people. And Uzma ji, you are so very well, managing the whole show so very well. I really salute you, and hats off to you. So I would like to share my screen. I had a small presentation which I had prepared for this particular talk. Now the host must allow me to share the screen. Uzmaji, if you can allow me to share my screen. Yeah, now I can.
So are you able to see the screen? Okay, great. We can see, sir. Yeah. Okay, great. So for all those people who don't know me, this is my brief profile. I have been associated with the Apollo Hospitals Hyderabad for a while, and then I also went for advanced training in nutrition and nutrition's role in lifestyle diseases. That was in Health Institute International Paris, France. That was way back in year 2000. And I worked for a nutraceutical company for a while in Europe. And I was a master trainer for nutrition. And then I came back to India, to my city, that is Medivell Heart Institute, where I joined, and I was working as a preventive health consultant, and I was managing people's diseases, more predominantly cardiovascular diseases and diabetes, all these related diseases through lifestyle and dietary management, preventive healthcare, with minimal use of medication. And we were able to create many success stories in reducing the dosage requirement, reducing the medication in many of our patients, majority of our patients. And the cardiologists, the diabetologists, they all used to refer the cases to us. I was joined by my wife in 2001 in my journey, in my mission of creating health awareness, in creating health through nutrition and lifestyle management. So that is when I got married. And so she also joined the mission, and together we were working for roughly around 10 years. That is up till 2011, we were working in Medivell Heart Institute. And I was co-owning a part of the Medivell Heart Institute at that time. And then I joined another institute called Healthcare 17. That is a multi-specialty center. And we've been running our own practice simultaneously. That is called Live Life More. Live Life More originated way back in 2003. So it is nearly, a lot of years we've been running this practice. And today, as the topic says, music's role in mental health. So there are research-based facts which I would like to share, because I'm basically a researcher. I only talk when I have got a very good research-backed information. So, cognitive performance. Now, what is cognitive performance? Cognition is what we think and what we do, how we act. Like, if my mind right now is saying that I should raise my hand and talk to you with action. But this is just a thought while I'm thinking, while I'm talking to you. The message from the brain travels down from the spine through the neck and reaches the shoulder and through my nerve supply to the muscles of my hand. The moment I think, the same moment I am able to contract the muscles of my hand and close the fist and open the hand. So this message is being relayed, transmitted through neurons, through electrical impulses, which run the whole body. But if we have background music going on in the back, whatever actions, if there is an upbeat music, it has been found in studies as there is frontiers of aging neuroscience. I have shown you a screenshot. So this study was published on October 15, 2014, which proved the point that the cognitive effects of listening to background music on older adults. So the processing speed improves with upbeat music. If you have an upbeat music, something you like, something which boosts your mood, then your cognition goes up. Your processing time of the information goes up. Whereas the downbeat music led to benefits in memory. If you want to memorize, if you want to improve your memory, if you think you have become
forgetful, then the should I share the whole screen so that you don't see the other slides, right? Like this. जी और संदीप जी थोड़ा सा आप हिंदी में भी बता दीजिएगा. जी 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 जरूर जरूर. थैंक यू. तो अपबीट म्यूजिक वो होता है जो कि लय जिसकी ज्यादा हो, तेज म्यूजिक हो. और डाउनबीट म्यूजिक वो होता है जो बहुत सूदिंग हो और रिलैक्सिंग हो, जैसे कि सितार है, जैसे कि पियानो है, हल्का हल्का म्यूजिक चलता हो. तो डाउनबीट म्यूजिक काम आया है, ऐसा पाया गया है कि that has been found to be useful in enhancing the memory in older population. Older populations के साथ में मैंने, मुझे मालूम है मेरी ऑडियंस जो है वो एल्डर पॉपुलेशन है, राइट, एडल्ट पॉपुलेशन है. तो मैं अपनी स्लाइड उसी तरीके से प्रिपेयर की है. नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, हाउ म्यूजिक कैन हेल्प इन मैनेजिंग स्ट्रेस. तो ये एक स्टडी साथ में आपके दी गई है. इसमें स्टडी में ये बताया गया था कि म्यूजिक लिसनिंग हैज बीन सजेस्टेड टू बेनिफिशियली इंपैक्ट हेल्थ बाय अ स्ट्रेस रिड्यूसिंग इफेक्ट. अब कैसे, ये कहा गया है कि ये जो स्ट्रेस है हमारी, तनाव है. Consider the trend centered on meditative music created to soothe the mind and inducing relaxation. जितना भी म्यूजिक आप सुनते हैं जो कि रिलैक्सेशन म्यूजिक है, वो चाहे पियानो हो, चाहे वो गिटार हो, चाहे वो सितार हो, चाहे वो वायलिन हो, जो सूदिंग होता है वो आपकी स्ट्रेस के हॉर्मोन्स को कम करता है. आप जानते हैं कि जो स्ट्रेस है, तनाव है, वो आसपास में बहुत सारे स्ट्रेसर्स हैं, हमारे आसपास कुछ हालात हैं, एनवायरनमेंट है, कंडीशंस हैं, सर्कमस्टांसेस हैं, जो कि हमारे मन में कुछ कुछ तनाव पैदा करते हैं. जैसे कि मैंने अब यहाँ पर 1 o'clock आपके साथ ज्वाइन करना था और मैं 12:22 PM पर अपनी क्लिनिक से लास्ट पेशेंट को अटेंड करके हट उठा हूँ और मेरा 25 मिनट्स का जर्नी था फ्रॉम माय क्लिनिक टू माय होम. एंड हर एक ट्रैफिक लाइट जब मैं रेड देखता था, दैट ट्रैफिक सिग्नल रेड यूज्ड टू यू नो प्रोबेबली सेंड अ स्ट्रेसर सिग्नल इन माय माइंड. ऑल्दो आई एम नॉट रनिंग, I am not walking, I am just sitting quietly driving the car. But if somebody checks my blood pressure and my pulse while I am driving, while I am enjoying the music, jitni der mein acha music sun raha hu, to uske baad mein jab main traffic light pe khada hu aur mujhe malum hai ki mujhe 1 o'clock join karna hai is meeting ko, to main time bound manner mein drive kar raha hu, mere paas margin kam hai, then मेरी पल्स रेट थोड़ी सी बढ़ जाएगी. चाहे मैं मैंने कोई एफर्ट नहीं डाला, मैं उसी गाड़ी में बैठा हूँ, उसी तरीके से चला रहा हूँ, लेकिन जो चीज मेरे इन्फ्लुएंस में नहीं है वो है सामने दिखने वाली रेड लाइट, जो कि 1-1.5 मिनट के लिए जितनी लाइट्स आती जाएंगी वो मुझे 1 मिनट और 1.5 मिनट मुझे पीछे डालती जाएंगी आप तक पहुंचने के लिए. तो इस वजह से अगर सूदिंग म्यूजिक साथ में लगा के रखें तो वो जल्दी से, वो जो पल्स रेट बढ़ती है हमारी, हार्ट हमारा रेस करता है, वो जल्दी से हमें रीसेट करने में हमारी मदद करता है. Am I making sense? Okay. तो इसके आगे चलते हैं. 2013 में एक स्टडी आई थी जिसमें के 3 तरह की कंडीशंस में लोगों को स्ट्रेसर्स के साथ एक्सपोज किया गया था. Some participants listened to relaxing music, others listened to the sound of rippling water, and the rest received no auditory stimulation. क्या रिजल्ट देखने में आया? रिजल्ट ये देखने में आया कि इम्पैक्ट ऑन ह्यूमन स्ट्रेस रिस्पॉन्स, पर्टिकुलरली द ऑटोनॉमस नर्वस सिस्टम, वो नर्वस सिस्टम जो कि ऑटोमेटिकली काम करता है, जैसे कि हमारी हार्ट की बीट है, जैसे कि हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम की पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट यानी कि हमारी डाइजेशन है, ये चीजें हैं, सांस है, ये चीजें हैं जो ऑटोमेटिकली चलती रहती हैं, हमारा कंट्रोल ज्यादा हम नहीं करते हैं,
सारा दिन हम ये प्रक्रियाएं चलती रहती हैं हमारे शरीर में और हमें पता भी नहीं लगता। तो ऑटोनॉमस सर्वस नर्वस सिस्टम के ऊपर जो लोगों ने म्यूजिक सुना, रिलैक्स म्यूजिक सुना, रिलैक्सिंग म्यूजिक सुना, वो जल्दी रिकवर किए फ्रॉम द स्ट्रेसर्स, राइट। पॉइंट नंबर थ्री आते हैं। पॉइंट नंबर थ्री है म्यूजिक कैन हेल्प यू ईट लेस। ये तो बहुत फेवरेट सब्जेक्ट है मेरा, आई वॉन्ट, बिकॉज मैं लाइफस्टाइल डिजीजेस में बहुत काम करता हूँ, डायबिटीज, हाई ब्लड प्रेशर, हार्ट डिजीज, खास तौर पे ओबेसिटी जो कि हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है, मोटापा। सारी दुनिया में जितनी प्री मेच्योर डेथ्स हो रही हैं उनमें से 80% डेथ्स जो हैं वो एनसीडी यानी कि नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस यानी कि वो बीमारियों की वजह से हो रही हैं जो कि हम खुद अपने आप में पैदा करते हैं थ्रू बैड ईटिंग हैबिट्स। बैड ईटिंग हैबिट्स के कारण हमारा वजन बढ़ता है, बैड ईटिंग हैबिट्स के कारण हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ता है, हमारी डायबिटीज हमें होती है, हमें हार्ट डिजीज होता है, हमें स्ट्रोक होता है प्रीमेच्योर, और यही चीजें हैं जो कारण बनती हैं प्रीमेच्योर डेथ का। तो दुनिया में 80% एक रिसर्च ने यह बताया है जो प्रीमेच्योर डेथ्स हैं वो बैड ईटिंग हैबिट्स के कारण, बैड लाइफस्टाइल के कारण हो रही है। सो अगर हमने वजन कम करना है तो हमें खाना तो कम करना पड़ेगा, और समस्या ये है कि आज के समय में इंसान किसी और चीज के कारण नहीं, ये कोविड तो आ जाया है जो कि इंफेक्शियस डिजीज है, लेकिन इससे पहले हम लोग ओवर न्यूट्रिशन की वजह से इन बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। और अगर हमें अपनी डाइट को वॉच करना है तो ऐसा पाया गया है कि जो लोग अपना वजन कम करना चाहते हैं और जो लोग वजन कम करना चाहते हैं थ्रू डाइट, क्योंकि प्रैक्टिकल डाइट के जरिए ही है, क्योंकि जो लोग ये सोचते हैं कि मैं एक्सरसाइज कर लूंगा, आज मैं गुलाब जामुन खा लेता हूँ, आज मैं आइसक्रीम का ये स्कूप खा लेता हूँ, कल को सैर करके आएंगे या कल को खूब दौड़ लगाएंगे, तो जो सैर है आपकी एक मिनट की जो सैर है वो 4.5 to 5.5 और एट द मोस्ट 6 कैलोरीज बर्न करती है एक मिनट में। अब समझ लीजिए आप कि एक गुलाब जामुन में 150 to 200 कैलोरीज बड़े आराम से मिल गई, और उसका जो भरपाई करनी पड़ी हमें, हमें रफली करनी पड़ी 5 कैलोरीज के हिसाब से, हमें 30 मिनट्स की एक वॉक करनी पड़ेगी, ब्रिस्क वॉक करनी पड़ेगी। वन गुलाब जामुन विच टुक ओनली 1 मिनट इन ईट, लेस देन 1 मिनट, 3 बार 4 बार पीस करके आप उसको मुंह में डालेंगे और उसका आनंद लेंगे और अंदर निकल जाएंगे, तो 30 मिनट्स की वॉक उसमें खराब चली जाती है। तो ऐसा पाया गया है कि जो लोग जिन रेस्टोरेंट्स में ये एक म्यूजिक प्ले किया गया, लाइटिंग डिम की गई और म्यूजिक प्ले किया गया, उन रेस्टोरेंट में कैलोरिक इंटेक जो है वो कम हुई। एम आई ऑडिबल? मेरी ये प्रेजेंटेशन आगे नहीं बढ़ रही? ओके, आगे। सो 18% अब मुझे सब लोग दिखने शुरू हो गए हैं, मैंने खोला है, सविता कालिया जी हैं, डॉक्टर जरीना बुखारी हैं, सुरजीत कौर जी तो होस्ट हैं हमारे, शशि तक्सली जी हैं, सुखवीर गिल, गुलनाज रहन, राइट? बिल्कुल जी, तो 17 है और वो सब लोग आपसे गाना भी सुनना चाहेंगे, मैंने कहा बता दूं आप। मैंने तो सोचा कि गाने ही सुनने हैं, मैंने तो ये सोच के प्रेजेंट किया। मुझे भी ऐसी इंप्रेशन, मुझे ऐसे ही लगा था। ओके, ये तो गड़बड़ हो गई, मैंने तो ऐसे ही 3-4 घंटे लगा दिया आपके लिए पुख्ता जानकारी जुटाने में। जिन लोगों को डिम लाइट में और म्यूजिक में खाने के लिए माहौल दिया गया। तो अगर आप चाहते हैं अपना वजन कम करना, अपनी प्रॉब्लम्स को कंट्रोल करना, थोड़ी डिम लाइटिंग कीजिए, कैंडल लाइट डिनर कीजिए और उसमें आप
हल्का सा म्यूजिक चलाइए और प्रॉपर 3 कोर्स मील कीजिए। 3 कोर्स मील का मतलब है पहले सूप सैलेड और फिर मेन कोर्स और फिर डिजर्ट पे आइए। अफसोस की बात है कि हम डिजर्ट पर पहले ही पहुंच जाते हैं, पहले 10 मिनट के अंदर अंदर, और गुलाब जामुन भी एक दो अंदर कर जाते हैं, राइट? तब तक हमारे ब्रेन में मैसेज ही नहीं पहुंचा होता कि हमने खाना खाया है, राइट? तब तक कैलोरी सारी की सारी अंदर होती है। चलिए आगे चलते हैं। 7-8 पॉइंट्स हैं मेरे जो मैंने आपके लिए इकट्ठे किए हैं, जरूर सुनिए, बहुत अच्छे से इकट्ठे किए हैं। आपकी मेमोरी को भी इम्प्रूव करेगी अगर आप म्यूजिक को प्रैक्टिस करते हैं या म्यूजिक को सुनते हैं। गुलनास जी ने हैंड रेज किया है, हम आपके सारे क्वेश्चंस एंड में लेंगे। गुलनास, सो रिसर्च सजेस्ट दैट लिसनिंग टू म्यूजिक में हेल्प टू इम्प्रूव मेमोरी, और आपकी मेमोरी जो है वो जिन स्टूडेंट्स ने म्यूजिक चला करके पढ़ाई करी उन स्टूडेंट्स की मेमोराइज करने की शक्ति बढ़ गई, वो ज्यादा देर तक मेमोरी रिटेन कर पाए। इसलिए अगर हमारे बच्चे म्यूजिक सुनते हुए पढ़ते हैं, मैं खुद भी इसी टाइम ऐसे ही पढ़ा करता था, जगजीत सिंह साहब की गजलें चलती रहती थी और मैं पढ़ता रहता था। 11 बजे मेरे फादर उठा देते थे जब उनके सोने का टाइम होता था रात को, जब हम मिड स्कूल में थे, और वो 11 बजे सोते थे, मैं 11 बजे जाग जाता था। सुबह 5 बजे वो उठते थे, वो 5 बजे मुझे कहते थे अब तू सो जा। हम 6 घंटे ऐसे सारी रात पढ़ते थे, साथ में हल्का हल्का जगजीत सिंह साहब की एल्बम्स का म्यूजिक चलता रहता था। दो हम फ्रेंड्स होते थे, मेरे फ्रेंड थे डॉक्टर राकेश ग्रोवर, जो मेरे साथ पढ़े, मेरे सीनियर थे, लेकिन हमारा घर करीब था तो इकट्ठे पढ़ते थे रात। चलिए आगे चलते हैं। म्यूजिक कैन हेल्प मैनेज पेन। पेन रिलीफ इज अ वेरी बिग थिंग दीस डेज, और सर्जरी से पहले, सर्जरी के बाद में, डेंटल ट्रीटमेंट के दौरान अगर आपके डेंटिस्ट के चेंबर में म्यूजिक चल रहा है तो आपको पेन का आभास कम होगा, क्योंकि पेन इज मोर और लेस अ परसेप्शन बेस्ड सेंसेशन। आप जितना परसीव करते हो उतनी ज्यादा लगेगी, जितना उसको परसीव नहीं करते वो आपकी मेंटल कैपेबिलिटी है, आपका अपना थ्रेशोल्ड है। कुछ लोग ज्यादा पेन झेल जाते हैं लेकिन वो उसको महसूस नहीं करते, कुछ लोग थोड़ी सी पेन में ही हाहाकार मचा पाते हैं, राइट? वो इसलिए क्योंकि ये परसेप्शन बेस्ड सेंसेशन है। तो अगर म्यूजिक चल रहा है तो आपकी परसेप्शन का थ्रेशोल्ड जो है, जो लेवल जिस पे आपको पेन फील होगी, वो रेज हो जाएगा। अगर वो लेवल रेज होएगा तो आपको छोटी मोटी पेन महसूस ही नहीं होगी, राइट? चलते हैं, मैं जल्दी जल्दी इसलिए चल रहा हूं, आपको बेटर स्लीप देने में म्यूजिक हेल्प करता है। इंसोम्निया जो एक कंडीशन है जिसमें कि आपके इंसोम्निया में आपको नींद कम आती है या नींद आने में देर लगती है या क्वालिटी ऑफ स्लीप आपकी डिप्लीट होती है, तो अगर आप रिलैक्सिंग म्यूजिक सुनते हैं, अपने बेडरूम में हल्का फुल्का म्यूजिक चलाते हैं, तो ये स्टडी है, म्यूजिक इम्प्रूव स्लीप क्वालिटी इन स्टूडेंट्स, ये अप्रैल 2008 में पब्लिश हुई थी, और इसने यही साबित किया था कि कोई नींद की दवा लेने की जरूरत नहीं पड़ी उनको, म्यूजिक से ही उनकी नींद की जो क्वालिटी थी, स्लीप स्टडी करके ये साबित किया गया कि उनकी इम्प्रूव हुई। मोटिवेशन, म्यूजिक कैन इम्प्रूव मोटिवेशन। अब आपको आप जानते हैं कि मोटिवेशन हमें चाहिए होती है जब हम एक्सरसाइज करते हैं। आमतौर पे हम थकान के कारण इसलिए जल्दी थक जाते हैं क्योंकि हमारे अंदर मोटिवेशन कम होती है, और मोटिवेशन हमें चाहिए होती है कि हम अपनी थकान को ओवर पावर करके उससे थोड़ा सा आगे चलें, राइट? सो जो लोग फास्ट पेस म्यूजिक सुनते हैं उनकी मोटिवेशन अप होती है ड्यूरिंग द एक्सरसाइज। तो अगर आप कुछ एक्सरसाइज करते हैं, वॉक पे जाते हैं, ब्रिस्क वॉक करते हैं, ट्रेडमिल करते हैं, तो आप हाई हाई स्पीड पर म्यूजिक को सुने तो आप बड़े आराम से उस एक्सरसाइज को, आप देखेंगे कि एंड्योरेंस आपकी बेटर हो गई। मीता खन्ना जी ज्वाइन कर गए हैं, मीता खन्ना जी इंडिया में हैं कि अभी यहाँ आ गए हैं? अभी तक इंडिया और है, वो आपकी वजह से ज्वाइन कर गई है कितने बजे हैं वहां पर, और वो 2 बजे भी ज्वाइन कर रहे हैं। हैट्स ऑफ टू जी। हर मीता जी, बहुत बहुत वेलकम, आपका स्वागत।
और व्हाट अ मोटिवेशन शी इज गॉट. अभी हम मोटिवेशन की बात कर रहे थे, अब पता नहीं आप कौन सा म्यूजिक सुनते हैं जो इतना मोटिवेटेड रहते हैं हमेशा. नीता जी कौन सा बैठे नहीं मिल रहा. तो दिस नेक्स्ट पॉइंट can improve your mood. If your mood is off, if your mood is down, then music can also help you elevate your mood. It can make you feel happier. So, अगर आप चाहते हैं कि थोड़ा सा gloomy लग रहा है, जैसे कि winters में आमतौर पे लोग gloomy होते हैं, लोग depression के episodes ज़्यादा होते हैं, because वो बाहर नहीं जा पाते, interact नहीं कर पाते. आपके उस तरफ eastern Canada में snowfall होएगी, inbound रहेंगे ज़्यादा लोग. So it is better if you can play the music of your own choice, whatever you like, so that your mood can be kept up and elevated. So mood boosting ka kaam karti hai and you try to be feel happier. And then it can reduce the symptoms of depression. Ye ek study thi World Journal of Psychiatry mein publish hui thi 2015 mein, jisme effect of music and music therapy on mood बताया गया था ऑन एंड इम्प्रूविंग योर डिप्रेशन सिम्टम्स. सो लो रिस्क वे है ये, क्योंकि डिप्रेशन की जितनी दवाइयां हैं वो सारी की सारी जो है वो हैबिट फॉर्मिंग है, आप जानते हैं. सो ये एक लो रिस्क तरीका है जिससे कि आप म्यूजिक थेरेपी से अपना डिमेंशिया, अपना स्ट्रोक या पार्किंसंस के सिम्टम्स को रिड्यूस कर सकते हैं. इम्पैक्ट ऑन मूड. The type of music is also important. Classical and meditation music offers greater mood boosting benefits, while heavy metal and techno music is ineffective and can be detrimental. So, ye rock music, pop music ki bajaye aap light music sunna shuru karenge to aapka mood zyada acche se boost hoga. That's it. So, this is it in my presentation today. I'll stop sharing the screen and then we will now have the questions, and if you want, then whatever you want, we will do that. So we have a question. That question got answered by Gulnaz Rehan. I don't know what kind of a question you had, but that automatically got answered. Actually, I was going to ask about the kids listen to music while studying. So because jab hum log थे पढ़ते थे तो हम लोग तो बिल्कुल साइलेंस और उसमें पढ़ते थे, तो इसलिए मुझे लगता है बिल्कुल मैथ स्पेशली ना कि दे आर डूइंग द मैथ एंड दे आर लिस्टिंग द म्यूजिक. सो एंड आई यू आंसर्ड माय क्वेश्चन. ग्रेट ग्रेट. सो मेरे फ्यू वर्ड्स हाँ डॉक्टर संदीप जी, आपने बहुत अच्छा बताया, वेरी नाइसली यू हैव एक्सप्लेन्ड एवरीथिंग, हाउ म्यूजिक कैन प्ले parts in the body, human body, with various exercises. But आपने ये भी ठीक बताया कि पढ़ते वक्त म्यूजिक चलाने से कई बच्चों का बड़ा दिमाग काम करता है. मेरा बेटा भी जब 9वीं 10वीं 11वीं 12वीं था, वो घर में उस वक्त रेडियो होते थे या जब वो रेडियो लगा के पढ़ता रहता था, या टीवी जब आए टीवी लगा के पढ़ता था. हम भी कहते थे उधर से तुम अब कैसे पढ़ते हो, डिस्टर्ब नहीं होते, लेकिन उसकी आदत है. अभी यहाँ भी है, वो कनेडा में यहाँ भी वो टीवी चल रहा होता फिर भी वो कुछ ना कुछ इसी से करता, उसको मतलब इसी से मिलता है कोई सब. बाकी मैंने इंडिया में हॉस्पिटल में देखा है, अभी जो कोरोना के टाइम में मरीज बीमार थे तो वहां के डॉक्टर नर्सेज वो भी उनको म्यूजिक सुनाते थे ताकि उससे उनके मेंटल जो है उनको अलर्ट रहे और उससे उनको बड़ा फायदा हो. ये भी वाकई आपने ठीक कहा कि म्यूजिक प्लेज ए वेरी वाइटल पार्ट इन ह्यूमन बॉडी. अगर वाकई म्यूजिक करके सुने तो हाँ जी, हाँ जी, बता कंटिन्यू कीजिए. हमारी एक म्यूजिक से चल रही है, हमारे अंदर एक लय है, नेचुरल रिदम है, और बॉडी हेल्दी भी रहती है अगर हम सर्कैडियन रिदम को फॉलो करते हैं. सर्कैडियन रिदम जो है बॉडी का नेचुरल क्लॉक है जो कि दिन और रात के अनुसार हमारी बॉडी में उसके मुताबिक चलता है. आप देखेंगे कि जब आप उठते हैं तभी आपको एक बॉवल मूवमेंट का प्रेशर होता है, राइट? वो सर्कैडियन रिदम है. जब आपको नींद आती है तो आपकी बॉडी वैसे स्लो हो जाती है, आप ग्रॉगी हो जाते हैं रात को सोने के टाइम पर. तो ये सर्कैडियन रिदम है. ऐसे हमारा हार्ट एक रिदम से काम कर रहा है,
हमारी इंटेस्टाइन एक रिदम से काम कर रही है, हमारा रेस्पिरेटरी रेट एक रिदम से काम कर रहा है, ये भी तो लय है। उस लय को अगर हम बाहर से लेते हैं तो उसकी सिंक्रनी बहुत अच्छी है। जो नाद है, आप जानते हैं मेडिटेशन में चाहे आप एक ओंकार बोलें, चाहे आप अजान लगाएं, चाहे आप ओम लगाएं, जो अंदर एक वाइब्रेशन बनती है, जब आप एक सही वाइब्रेशन पे पहुंच जाते हैं पिच पर, तो एक अंदर वाइब्रेशन बनती है, वो वाइब्रेशन रेजोनेट करती है आपके माइंड में, और उस टाइम पर सबसे ज्यादा मेडिटेटिव इफेक्ट उसका तब आता है। वो एक नाद है, दैट इज वन वाइब्रेशन विच यू नीड टू अचीव। वो सबके लिए अलग अलग होती है, चाहे वो कोई भी रिलीजन को फॉलो करते हो, लेकिन कुछ ना कुछ सिलेबल्स हैं, कुछ वर्ड्स हैं जो उन्होंने बनाए हैं उस रिलीजन में, वो कुछ सोच के बनाए हैं, उनको पता है कि अंदर कनेक्ट होगा, इससे कनेक्ट होगा, राइट। सो मीता जी बोल रही हैं, डॉक्टर संदीप सिंह प्लीज, तो आप, मेरा ख्याल है आप गाना सुन के ही सोएंगी, ऐसे नहीं सोएंगी आप। सो मैं, मेरा सिस्टम से नहीं, इससे मैं गाना आपको सुना सकता हूँ। So I will turn on a Bluetooth mic so that I can sing a song. And आप इंडियन क्लासिकल म्यूजिक या हिंदुस्तानी म्यूजिक, पाकिस्तान इंडिया में राग बेस्ड म्यूजिक है, आप उसमें कुछ इंटरेस्टेड रहते हैं? कभी आपको पता है कि राग कैसे बने? सुबह के राग अलग हैं, शाम के राग अलग हैं, और पहाड़ी राग जो है उसके स्वर ऐसे हैं, आप आंखें बंद कर लो, पहाड़ी में जो गाने बने हैं आपको अपने आप पहाड़ों में ले जाएंगे, आप आंखें बंद करके सुनेंगे, वो सुर ही ऐसे हैं, वो फॉर्मेशन ही ऐसी है कि वो पहाड़ी पहाड़ में ले जाएगा। राग शिव रंजनी है, शिव रंजनी इज वेरी मच सिमिलर टू राग पहाड़ी। रंग और नूर की बारात किसे पेश करूं? वाह वाह क्या बात है। फिर पहाड़ी में परदेसियों से ना अखियां मिलाना, राइट। मीता जी ने अभी लिखा है मैसेज में, मेरे नैना सावन भादों, क्या बात है, फिर भी मेरा मन प्यासा, फिर भी मेरा मन प्यासा। ये पहाड़ी, वैसे ये एक यमन राग में कॉम्पोजिशन है, आप देखेंगे कितने सुंदर सुंदर गाने यमन में बने हुए हैं, और आप अभी कोरिलेट करेंगे तो आपको लगेगा, आपको पता ही नहीं था कि ये यमन में थे और सबकी बंदिश सेम थी, लेकिन गाने अलग थे, लिरिक्स अलग थे, मूड अलग था, फैब्रिक अलग था गाने का बिल्कुल, लेकिन बंदिश सेम थी। ये यमन की कुछ चार गाने आपके लिए ला रहा हूं। नाम गुन जाएगा तेरा ये बदल जाएगा, कुछ पाकर पाना है, कुछ पाकर पाना है, जीवन का मतलब है अनहार जाना,
ये भी राज जर्मन है पलकन दगर बुहारूंगा तेरी राह निहारूंगा पलकन दगर बुहारूंगा तेरी राह निहारूंगा मेरी प्रीत का ताज तुम अपने नैनों में मरे आना जब दीप जले आना जब शाम ढले आना एक अगला गाना मेरा ख्याल है आगे झुकी झुकी मेरा में खुली हुई हंसी भी है दबी हुई सी चाह में मैं जानता हूँ मेरा नाम गुनगुना रही है वो यही ख्याल है मुझे के साथ आ रही है वो खुशा कुछ अजीब थी ये शाम भी अजीब है वो कभी पास पास थी वो आज भी करीब है वो शाम कुछ अजीब थी I hope you like सबको पसंद आया मेरी आवाज कैसी थी मुझे पता नहीं लेकिन मुझे लगा कि इस माइक से आवाज नहीं आ रही तो मैंने दूसरा माइक आगे कर लिया इसमें थोड़ा इफेक्ट था इसमें इफेक्ट नहीं है ये रॉ वॉइस है ये थोड़ी ट्रीटेड वॉइस है जो गायकी के लिए सूट करती है सो आई डोंट नो इट माइट हैव मेड अ डिफरेंस बट आई होप यू एंजॉय बढ़ गई थी उससे अच्छा मतलब अच्छी फील आ रही थी ये वाला माइक नहीं वो जो मेन माइक आपने आगे किया ना उससे साउंड क्वालिटी थोड़ी सी बढ़ गई थी ग्रेट ग्रेट
पहले थोड़ी कम आ रही थी, बाद में बिल्कुल ठीक हो गया था। संदीप संदीप जी ना जाओ छोड़ के, अभी तो दिल भरा नहीं है। सुनो संदीप जी, एक तो आवाज और आपका सिस्टम और जो आपने गाने चुने एक से बढ़ के एक, बहुत ही जबरदस्त। और मैं आपको बता दूं, हमारे ग्रुप में म्यूजिक को समझने वाले रिंटू भाटिया जैसे लोग हैं जिन्होंने एमफिल किया हुआ है म्यूजिक में। हमारे पास सितार बजाने वाली शशि जी हैं, हमारे पास नरेंद्र जी हैं, हमारे पास जॉर्ज मुत्ता जी हैं, ये सारे म्यूजिक को समझने मैं सिर्फ कुछ देर के लिए ही मैं सीख पाया म्यूजिक। एक डेढ़ साल जितनी देर मैंने प्रिपेयर किया, मेरे गुरुजी पंडित रामजी दास सिसोदिया, वो जगजीत सिंह जी की एल्बम जो आई थी मिर्जा गालिब, उसमें टाइटल सॉन्ग गाया था। एक सिंगर हैं जो अंबाला से हैं, उनका नाम है विनोद सैगल। विनोद सैगल जी, कौन बोले? रिंकू जी। मैं बोली। हाँ जी, हाँ जी, आप अंबाला से हैं जी? मैं चंडीगढ़ से। वाह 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 वाह, हमारे शहर से हैं जी? बिल्कुल, वेरी गुड। बल्कि मैं आपके शहर से हूँ। सो विनोद सैगल जी ने शुरू में टाइटल गाया था उसका, है और भी दुनिया में सुखनवर बहुत अच्छे कहते हैं कि गालिब का है अंदाजे पे। उसके बाद नसरुद्दीन शाह की आवाज में वो कमेंट्री चलती है। तो वो जब हम मेडिकल बुक्स खरीदने जाते थे तो नई सड़क पर मेडिकल बुक्स मिलती हैं नॉर्थ इंडिया में, नई सड़क दिल्ली में। उस्मा जी आप कहाँ से हैं? पुड़ी लाहौर दी। मेरे फादर लाहौर से हैं। So my father came from Lahore during partition, right? So he settled in Delhi at that time. नई सड़क तो मशहूर है जी, किताबों के लिए हर तरह की। बिल्कुल बिल्कुल जी, दिल्ली की नई सड़क तो किताबों के लिए। वहाँ जब मैंने बुक्स खरीदी, इतनी बोझ हो गया मेरे पास 10-12 किलो, मैं नया नया स्टूडेंट था मेडिकल स्कूल, बोलते वहाँ सस्ती मिलती है। तो मैंने बोला मैंने गालिब साहब का घर जरूर देखना है, बल्ली मारन की गली देख के जाना है। मैं रिक्शा वाले को बोला भाई वहां ले जाओ मुझे। बोलता साहब वहां पे ना रिक्शा नहीं जाएगी, मैं कुछ देर पे उतार दूंगा कुछ दूरी पे, इतनी पतली गली है वो कि आपको उसमें से निकल के जाना है तो पैदल जाओगे। बल्ली मारा मैं देख के आया, वो गालिब साहब का घर देख के आया। मैं इतना इम्प्रेस था उस टाइम पर जब मैं स्टूडेंट था, इतनी डेप्थ है उसकी शायरी में। तो अभी एक गाना मेरे नैना सावन भादो तो उन्होंने किया था, एक यमन में ही चंदन सा बदन है। संदीप जी जितनी देर में आप तैयारी करते हैं, मैं अपोलोजाइज करती हूँ मीता जी को कि मैं उनका कहना भूल गई थी कि वो भी तो म्यूजिक से उनका ताल्लुक है। वो तो बहुत ज्यादा ले सकते हैं, विलीन है इस समय, वो तो पूरा मजा ले रहे हैं। बिल्कुल। ये भी जमन एहसान तेरा होगा मुझ पर जी, मैं गाता हूँ, रफी साहब का गाना है। रफी साहब तो इतने दिन तेरा कोई सागर दिल को बहलाता नहीं, पंखा सही है हमारा भी यही जमन ही है। ये मुकेश जी का गाना है और मैं सबको गाता हूँ, अच्छा लगता है मुझे। और इसके बाद बड़े गुलाम अली खां का अगर कोई है जैसे चंदन सा बदन चंचल चितवन धीरे से तेराई उस गाना मुझे दोष न देना, जग वालों मुझे दोष न देना, जग वालों हो जाओ दीवाना, चंदन सा बदन चंचल चितवन
ठीक आ रहा है आवाज ठीक आ रही है? संदीप जी अगर दूसरा माइक भी थोड़ा सा आगे कर लेंगे तो अच्छा लगेगा। ये काम करना भरे तेरी पलकों के किनारे नजरारे, ये काम करना भरे तेरी पलकों के किनारे नजरारे, माथे पर सिंदूरी सूरज होंठों पे दहकते अंगारे, साया भी जो तेरा पड़ जाए, साया भी जो तेरा पड़ जाए, आबाद हो दिल का वीराना, चंदन सा बदन चंदन जितना। तन भी सुंदर मन भी सुंदर, तो सुंदरता की मूरत है, तन भी सुंदर मन भी सुंदर, तो सुंदरता की मूरत है, किसी और को शायद कम होगी, मुझे तेरी बहुत जरूरत है, पहले भी था मैं तरसा हूँ, पहले भी बात में तरसा हूँ, तू और ना मुझको तरसाना, चंदन सा बदन चंदन चितवन, धीरे से तेरा ये मुस्काना, मुझे दोष न देना जग वालों, मुझे दोष न देना जग वालों, ओ जाओ अगर मैं दीवाना, चंदन सा बदन चंदन चितवन। थैंक यू। मीता जी आप कुछ कह रहे हैं, यमन में आए हो मेरी जिंदगी में बाबा तुम बाहर बन के, एंड बाजीराव मस्तानी का एक गाना है। जी हाँ, और ऊपर देखते हैं कुछ और भी फरमाइश अगर कोई आई है तो। अभी किसी ने गाना मुझे रफी साहब का बताया था, एहसान तेरा होगा। हाँ जी, हाँ जी, वाह वाह वाह। Life in India, LG OLED Evo. इंसान तेरा मुझ पर दिल चाहता है, वो कहने दो मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है, मुझे पलकों के छाँव में रहने दो, एहसान तेरा हो जा मुझ पर दिल चाहता है, वो कहने दो मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है, मुझे पलकों के छाँव में रहने दो, एहसान तेरा हो जा मुझ पर। Thank you.
तुझको हंसना सिखाया, तुमने मुझको हंसना सिखाया, रोने को हो गए रोने को हो गए रोने आंसू कब मारे गम न करो ओ बहते हैं तू बहने दो हमसे मुहब्बत हो गई है मुझे पलकों के सामने जन्मे अजल तेरा मुझको क्या है बना दो क्या है मिटा दो क्या है बना दो क्या है मिटा दो मर भी गए तो मर भी गए तो उड़ उड़ के कहे ये दर्द मोहब्बत सहने दो मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है मुझे पलकों के छांव में रहने दो एहसान तेरा मुझको दिल चाहता है वो कहने दो मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है मुझे पलकों की छांव में रहने दो एहसान तेरा मुझको Hope you enjoyed. So, बहुत जबरदस्त ये तो हमें दिवाली का तोहफा मिल गया किशोर जी को नहीं गाया हमने शायद है ना और मुकेश जी को गा लिया रफी साहब को गा लिया है ना और मन्ना डे का ये है ना मन्ना डे का दूज का चांद का साहिर का लिखा हुआ फूल गेंदवा ना मारो क्लासिकल सेमी क्लासिकल जो ये क्या चॉइस है हरीश जी क्या चुन-चुन के गाने लेकिन मन्ना डे साहब का गाना मैं देखूंगा मैं कौन सा गा सकता हूँ मन्ना डे तो बिल्कुल फेवरेट है सेमी क्लासिकल क्लासिकल या फिर बड़े गुलाम क्लासिकल सॉन्ग्स निकाल के जैसे जरा सी आहट होती है तो मन दिल करता है ये क्लासिकल नहीं है तो ना या प्रेम जोगन बन जाओ मुगले आजम में बड़े गुलाम अली खान का ओ प्रेम जोगन बन जाओ इसी बड़े गुलाम अली खान जी गा सकते हैं याद किया किया है ये उनके ही बड़े हैं मुझे लग रहा है कि मैं टॉप देने आया था कि ऑडिशन देने आया एक एक उनका और था बाजू बंद खुल खुल जाए राग अमीर में एक जरा सी आहट होती है तो मन करता है बाजू बंद खुल खुल जाए राग हमीर में उनका बड़े गुलाम अली खान का ये क्या हुआ वाह कैसे हुआ कभी हुआ और क्या सुनाए ये क्या हुआ कैसे हुआ कभी हुआ जब हुआ तब हुआ वो छोड़ो ये न सोचो क्या हुआ कैसे हुआ तब हुआ जब हुआ तब हुआ वो छोड़ो ये न सोचो पूरा काबिज था ये मन मेरा एक कॉल आ गई
हम क्यों शिकवा कर झूठा, क्या हुआ जो दिल टूटा। हम क्यों शिकवा कर झूठा, क्या हुआ जो दिल टूटा। तुझे खिलौना था, हमने जो देखा न सुना था, क्या बताए वो क्या था। हमने जो देखा न सुना था, क्या बताए वो क्या था। सपने सलोना खत्म तो हो ना था, हुआ क्या हुआ कैसे हुआ कब हुआ, हुआ जब हुआ तब हुआ। ओ छोड़ो ये न सोचो, क्या हुआ। ऐ दिल चल पी कर झूमे, इन्हीं गलियों में घूमे। चल पी कर झूमे, इन्हीं गलियों में घूमे। यहाँ तुझे खोना था, बदनाम होना था, हुआ क्या हुआ कैसे हुआ कब हुआ, हुआ जब हुआ कब हुआ। वो छोड़ो ये न सोचो, क्या हुआ। थैंक यू। So I think my 1 hour is now over, right? तो एक घंटा मुझे मिला था। संदीप जी आप तो शाम तक बैठे रहे, हम तो सुनते रहेंगे, तो आप पे डिपेंड करता है। हम आपके टाइम की कदर करते हैं, वरना हम लोगों के लिए तो कोई ऐसा कोई और प्रेजेंटर नहीं है आज। हम तो सारी शाम सुन सकते हैं। क्या लग रहा है आपको सच्ची में? तो बहुत अच्छा लग रहा है। मैं ये बताना चाहूंगी कि डॉक्टर ज़रीना बुखारी बैठी है और आज मैंने उन्हें पहली दफा झूमते हुए देखा है। इट मींस अ लॉट। अभी देख रही थी कि आंटी ऐसे आंखें बंद करके मस्त हो रही थी, मेरे को लगा आंटी सो रही है, फिर मैंने देखा 2 मिनट के 1 मिनट के बाद कि आंखें खुली और ऐसे ऐसे मस्त हो, इतने प्यार मेडिटेशन में चले गए हैं। बिल्कुल। एंड आई एम श्योर जो पर्दे के पीछे वो भी सब झूम रहे हैं। वो शायद डांस ही कर रहे हो, कुछ नहीं पता। म्यूजिक इज अ काइंड ऑफ मेडिटेशन, देयर इज नो डाउट। यस। और डॉक्टर साहब, जैसे आज का टॉपिक है म्यूजिक एंड मेंटल हेल्थ, मैंने खुद देखा है कि मूड को इतना फर्क पड़ जाता है। मुझे तो खैर रागों का नहीं पता, लेकिन मेरे सुबह के गाने और होते हैं, शाम के और होते हैं, रात के और होते हैं। सुबह वाले इतने एनर्जी देते हैं, और वो कई म्यूजिक ऐसे जो मैं शाम को सुनती हूँ तो मुझे लगता है मैं नहीं सुन सकती, उसके खास टाइम है या कुछ है। और
जब इतनी डिप्रेशन जा रही थी कोविड के शुरू शुरू के दिनों में, तो मैं वन सॉन्ग ड्राइव करती थी, मैं निकलती थी एक गाना सुन के, बैटरी चार्ज हो जाती थी, तो वो मैंने अपनी खुद ही निकाली हुई थी कैसे अपनी अपनी थेरेपी करनी है। ये ऐसे ही अपने अपने म्यूजिक का टेस्ट और फ्लेवर है, और कोई किसी सिंगर को अच्छा अच्छा लगता है, कोई सिंगर अच्छा लगता है। तो अब रफी साहब के तो अगर आप पीएचडी भी कर लें तो भी कम है, एक एक हरकत एक एक शब्द कैसे उन्होंने कहा, राइट। तो जितनी बार हम सुनते हैं उतनी बार कोई नई चीज समझ में आती है उनकी। तो मैं एक हमें तुमसे प्यार कितना, ये मीता जी ने कहा है, ये मैं कभी ज्यादा गाया नहीं लेकिन मैं कोशिश जरूर करूंगा जब जितना गाया जाएगा। अगर कोई गलती हो जाए तो मुझे माफ कीजिएगा, ये एक्सटेम्पोर है मेरे, मतलब मैंने तैयारी हूँ, मैंने टॉक की थी, गानों की नहीं करता। हमें तुमसे प्यार कितना ये हम नहीं जानते, मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना। हमें तुमसे प्यार कितना ये हम नहीं जानते, मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना। हमें तुमसे प्यार जाने जिंदगी कैसे बिताते हैं, दिन यहाँ तो लगे बरस के समान, हमें इंतजार कितने हम नहीं जानते, मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना। हमें तुमसे प्यार तुम्हें कोई और देखे उजलता है दिल, बड़ी मुश्किलों से संभलता है दिल, क्या क्या जतन करते हैं तुम्हें क्या पता, ये दिल में करार कितना ये हम नहीं जानते, मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना। हमें तुमसे प्यार कितना
ये हम नहीं जानते मगर भी पूरा जो है तुमसे थैंक यू वेरी मच. मेरा ख्याल है कि आज उठान बहुत है काफी सारे. बसंत अंकल आप कुछ कहने लगे थे उस वक्त? मैं ये कहना चाहता था कि जो पूरा गुरु ग्रंथ है ना वो पूरा रागों पे आधारित है. मेरे को आवाज नहीं आ रही कि मुझे भी नहीं आई. मोस्टली यमन राग के थे. आवाज आ रही है जी? हाँ अब आ रही है. संदीप जी की आवाज नहीं आ रही. अब आई. अब आई. मैं ये कहता था कि जो गुरु ग्रंथ साहब है पूरा वो रागों पे ही आधारित है. जी पूरा क्या बोल रहे हैं? पूरा क्या आधारित है रागों पर? गुरु ग्रंथ साहब. बात की लाहौर से हैं. ये लाहौर के कराची के बहुत अच्छे सिंगर हैं जिन्होंने अभी एक सज्जाद अली का गाना सुना आपने जे अथों कदे रावी लंग जावे. सुना आपने? ये अथों कदे रावी लंग जावे. कमाल है. क्या उसमें मेलोडी है उस गाने? क्या बात है, क्या मेलोडी है. तो चलिए आज उज्मा जी के लिए जो जिन्होंने हमें इकट्ठा किया है सबको तो इनके लिए आज हम वो गाना. थैंक यू सो मच. जी जरूर. आपने सुना नहीं? मैं हैरान हूँ उस्मा जी, आप सुन के हैरान होंगी ये गाना. अगर मुझे उसका वो मिल जाए, कैरियोके मिलना चाहिए ट्रैक, वरना मैंने रिकॉर्ड किया उसको, मैं आपको भेज दूंगा. मिल गया. बहुत अच्छा मेलोडी. जे तो कदरा भी लंग जावे पंजाबी बन जावे. मैं बेड़ियां हजार तोड़ ला, मैं पानी विचो सा जोड़ ला. ये तो कदरा भी लंग जावे रावी बिच पानी कोई नहीं ते अपनी कहानी कोई नहीं ते संग बेलियां कोई नहीं ते किसे नु सुनानी कोई नहीं अखा च दरिया तोड़ के मैं जख्मा बिठा रोड़ ला. के तो कदे रावी लग जावे
कैसे मजबूरी हो गई सजना तो दूरी हो गई बलिया बदली जिंद कद पूरी हो गई जानिया भी छोड़ के मैं अपनी मुहार मोड़ना के तुझ बरारी लंघ जावे जबरदस्त जी, आपने हम चार लाहौर वालों के तो बिल्कुल ही दिल जीत लिए. जबरदस्त, बहुत अच्छा लगता है मुझे ये रेंडिशन. लेकिन अलाप मैं पीछे मिस कर गया था, मुझे याद नहीं था कि अलाप आना है, लेकिन पकड़ में आ गया तो ठीक है. जो लोग सब लोग जो म्यूजिक जानते हैं, अगर मुझसे कोई गलती होगी तो. बहुत सुंदर ऐसी गा दिया. बस मुझे ये नहीं पता था कि गाना गवाने के लिए मतलब गाना गाना पड़ेगा. मैं तो अपनी प्रेजेंटेशन तैयार करके बैठा. पिछली दफा आपने वो देख का एक दाना चखा दिया था हमें. अच्छा जी, थोड़ा सा आप गा के गए थे तो अब तो हम तो इंतजार में थे. वाह वाह, अली सेठी आपने जिक्र किया, बहुत जबरदस्त अली सेठी ने. मैंने अभी थोड़े दिन पहले अली सेठी का गाना मैंने रिकॉर्ड किया है स्म्यूल ऐप पर, तो वो मैं आपको शेयर करूंगा कभी. बहुत अच्छा अली सेठी की गायकी है, वो मॉडर्नाइज कर दिया पुरानी गजलों को. मीता जी ने अली सेठी का नाम लिया. चंद कितना गुजारी तो आपके जॉनर का गाना है मीता जी. इट्स वेरी पॉपुलर सॉन्ग यार, चंद कितना गुजारी है रात में. मेरा चित दिलीला दे नाल. संदीप जी, आप तो हमारे मेहमान भी हैं, तो हम आपको गाने भी सुना सकते हैं. हमारे पास टिंटू जी हैं, जॉर्ज बुत्ता जी हैं, ये जो हमारे सिंगर्स हैं. मीता जी तो पर्दे के पीछे हैं, पता नहीं आज गाती हैं कि नहीं. नरेंद्र जी हैं, तो अगर आपके पास टाइम है तो मैं जरूर चाहूंगी कि रिंटू जी जो है उनसे हम स्टार्ट करते हैं, फिर मुत्ता जी. जी रिंटू जी, हो जाए थोड़ा सा. चलो, तो आज मैं क्या सुनाऊं. चलो संदीप जी के लिए एक गजल ही शुरू कर देते. सुनाऊं दिलरुबा. हाय मर जाएंगे, क्या बात है, हम तो लुट जाएंगे. ऐसी बातें किया ना करो, आज जाने की जिद ना करो. यूं ही पहलू में बैठे रहो, यूं ही पहलू में बैठे रहो, आज जाने
की जिद ना करो, तुम ही सोचो जरा क्यों ना रोके तुम्हें, जान जाती है जब उठ के जाते हो तुम, जान जाती है जब उठ के जाते हो तुम, तुमको अपनी कसम जाने जा, बात इतनी मेरी मान लो, आज जाने की जिद ना करो, वक्त की कैद में जिंदगी है मगर, वक्त की कैद में जिंदगी है मगर, चंद घड़ियां यही हैं जो आजाद हैं, इनको खो कर मेरी जाने जा, उम्र भर ना तरसते रहो, आज जाने की जिद ना करो, यूं ही पहलू में बैठे रहो, आज जाने की जिद ना करो, हाय मर जाएंगे हम तो लुट जाएंगे, ऐसी बातें किया ना करो, आज जाने की जिद ना करो। बहुत शुक्रिया। बहुत ही अच्छे, कमाल कर दिया आपने। थैंक यू। ये मेरा बहुत फेवरेट गजल है जी, और जितने लोगों ने इसको गाया है, राइट? और सबका वैसे तो मैं सोच रही थी आज मैं कलावती में एक पुराना गाना आपके साथ दो लाइनें जरूर शेयर करना चाहूंगी। जरूर। हाय रे वो दिन क्यों ना आए, हाय रे वो दिन क्यों ना आए, जा जा के ऋतु लौट आए, हाय रे वो दिन क्यों ना आए, सुनी मेरी बिना संगीत बिना, सुनी मेरी बिना संगीत बिना, सपनों की माला मुरझाए, हाय रे वो दिन क्यों ना आए, जा जा के ऋतु लौट आए, हाय रे वो दिन क्यों ना आए। आप तो सीखे हुए हैं,
बहुत देर तक सीखे हुए लगते हैं। सिंगिंग मेरा पैशन है, वैसे मैं इंस्ट्रूमेंटल में स्टडी मेरी म्यूजिक की। वाह जी, सिंगिंग पैशन है। चंडीगढ़ में कहाँ से हैं आप? मैं चंडीगढ़ 35 सेक्टर से। अच्छा जी, अच्छा जी, और कब आए यहाँ कनाडा में? 11 साल हो गया आज। मैं 46 में मैं रहता था। ओ, पास पास ही हैं हम तो। जी बहुत पास हैं, बहुत पास। मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी से हूँ, दिल्ली यूनिवर्सिटी। हाँ जी, देवराज चौधरी जी के स्टूडेंट हूँ मैं उनसे सीखी थी। जी ग्रेट। और कौन आपके ग्रुप में और कौन सिंगर हैं? हम जी, हमारे जॉर्ज बुत्ता जी, जिन्होंने हमें विनीपेग से ज्वाइन किया हुआ है। जॉर्ज जी, दर्शन जी म्यूट है आप। ओके, सो आई वेंट टू गेट माय सॉन्ग। सो I'll try my best to compete with Sandeep ji. Yeah. आपसे तो वो हो गई ना बात, क्या कहते हैं, सूरज को दिया दिखाने वाली बात। Yeah. तुम अपना रंजोगम अपनी परेशानी मुझे दे दो, तुम अपना रंजोगम अपनी परेशानी मुझे दे दो, तुम्हें गम की कसम इस दिल की वीरानी मुझे दे दो, तुम अपना रंजोगम ये माना मैं किसी काबिल नहीं हूँ, इन निगाहों में ये माना मैं किसी काबिल नहीं हूँ, इन निगाहों में बुरा क्या है अगर ये दुख ये हैरानी मुझे दे दो, तुम अपना रंजोगम अपनी परेशानी मुझे दे दो, मैं देखूं तो सही दुनिया तुम्हें कैसे सताती है, मैं देखूं तो सही दुनिया तुम्हें कैसे सताती है, कोई दिन के लिए अपनी निगहबानी मुझे दे दो, तुम अपना रंजोगम अपनी परेशानी मुझे दे दो, वो दिल जो मैंने मांगा था मगर गैरों ने पाया था, वो दिल जो मैंने मांगा था मगर गैरों ने पाया था, बड़ी शय है अगर उसकी पशेमानी मुझे दे दो, तुम अपना रंजोगम अपनी परेशानी मुझे दे दो, तुम्हें गम की कसम इस दिल की वीरानी मुझे दे दो। थैंक यू जी। ग्रेट सर, क्या हरकतें हैं, क्या गायकी की महीन चीजें हैं, महीन बातें हैं जो आप विब्राटो जो
आवाज को कहाँ पर स्टेबल करना है, कहाँ पर कैसे छोड़ना है, ये सारी चीजें मैं नोट कर रहा था। सांस के ऊपर बहुत अच्छा कंट्रोल है आपका, आप कॉम्पीट की बात कर रहे हैं, सांस के ऊपर आप मुझसे बेहतर हैं। थैंक यू। अभी आई स्टिल नीड टू मोर, ये जस्ट मैंने सीखा नहीं है किसी से, बस मैंने अपने आप ही सुन के अपने आप को करेक्ट करने की कोशिश की है बस। ये सबसे अच्छा तरीका है सीखने का। अच्छा, जब हम कंपटीशन में जाते हैं वहाँ, तो वो 30 सॉन्ग्स, अगर 30 कॉन्टेस्टेंट्स फाइनल में आए हैं, तो 30 सॉन्ग हमें दे देते हैं। वो 30 सॉन्ग्स आपको, रफी साहब के 30 सॉन्ग्स आपको एक एक हरकत, एक एक चीज उसकी नोट करके जानी है। राइट। स्टेज के ऊपर ही आपके नाम की लॉटरी निकलेगी। ये 30 में से एक सॉन्ग डालो। राइट। हाँ जी। तो उस टाइम पर उसके साथ जस्टिस करना, उस गाने के साथ। तो 30 में पहले तो पूरे अच्छे से गले में उतरे हुए होने चाहिए, जहन में उतरे हुए होने चाहिए। बिल्कुल। तो ये चीजें वो सुन सुन के ही होती थी उस जमाने में। 94-97 में मेरे पास वो होता था, एक वॉकमैन होता था सोनी का, या होता था। राइट। या तो मैंने वो कैसेट्स में वो 30 सॉन्ग्स एक 90 मिनट्स की कैसेट में भरवा लेनी, TDK की या सोनी की कैसेट अच्छी सी लेनी। राइट। भरवाने और फिर रिवाइंड करके उसकी लिस्ट बना रखी थी कौन सा गाना कहाँ पर है, तो रिवाइंड फॉरवर्ड करके ऐसे करके प्रैक्टिस कर। सुनना ही सबसे अच्छी एक वो है, जो अच्छे से सुन गया, जिसके कान अच्छे हैं वही अच्छा गा सकता है। तो मैं अब आपसे इजाजत लूंगा। थैंक यू फॉर द टिप्स। थैंक यू वेरी मच, एंड इट वाज, इट इज ऑलवेज ग्रेट टू बी हियर amongst you people. I love my elders, and Uzma ji, thanks a lot for giving me an opportunity yet again to interact with all these people and at a different level, at a different wavelength. Aaj humne koi aur frequency chhedi hai. Right? जब आपका दिल चाहे इस फ्रीक्वेंसी पे मिलने को बता दीजिएगा, तो हम ट्यूनिंग कर लेंगे। संदीप जी, सिर्फ एक क्वेश्चन मेरे जहन में आया, जो आपने कहा कि वो 30 में से आप एक सॉन्ग निकालते, उस वक्त मेंटल हेल्थ का क्या रोल होता है? उस वक्त एंजाइटी किधर है, हार्ट बीट किधर है? आपका गला सूख रहा होता है, आपको लगता है आपकी आवाज ही नहीं निकल रही, आप पीछे जाकर के बार बार गाना जब आ रहा है, जो आपको निकल आया, मेरा निकला परदेशियों से ना अखियां मिलाना, राइट, फिर दूसरी बार बहुत टफ उसका आलाप था, मेरी जिंदगी में आते तो कुछ और बात होती, उसका आलाप पहले वाला जो पूरा शेर था वो ही बहुत जबरदस्त था, रफी साहब का गाना था। मेरी जिंदगी में आते तो कुछ और बात होती, ये हरकत थी रफी साहब की, कैसे उन्होंने स्टेप डाउन किया, होती तो कुछ और बात होती, ये नसीब जगमगाते तो कुछ और बात होती, तो कुछ और बात होती। अब इसके आगे वाला वो जो आलाप था, तो आप स्टेज के पीछे जा करके एक बार देखते हैं ठीक से आ रहा है, ठीक से आ रहा है, फिर वॉकमैन निकालेंगे, फिर कान को लगाएंगे हेडफोन, फिर सुनेंगे कैसे बोला उन्होंने, तो वहां पे एक एक चीज ऐसे नोट की जाती है। और स्ट्रेस तो वाकई बहुत बुरा हाल होता है मेंटल हेल्थ का, मेंटल हेल्थ, बट एनीवेज ये थ्रिल है, हार्ट बीट तो ऐसी होती है जैसे अभी फट जाए। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ आज की शाम शेयर करने का, वो गाने, वो सारा कुछ। और आपने देख लिया कि हमारे ये सब जो हैं, मैं भी सोच रही थी 4 टाइम जोन से हम लोग हैं डिफरेंट इस वक्त, तो कोई सा राग भी कहीं ना कहीं वो उस टाइम जोन में फिट हो जाएगा, चाहे मीता जी की रात हो रही हो, आपका दोपहर का टाइम, हमारा शाम का। मीता जी आपका क्या टाइम है इस वक्त? मीता जी के पास टाइम होगा इस समय 3:07। अच्छा, और जॉर्ज मीता जी के पास, दर्शन जी के पास? अच्छा, मुता जी के पास, मुता जी आपके पास तो विनिपेग में तो कितना टाइम है? म्यूट है आप?
आप एक घंटा हम स्पेसिफिक स्टैंडर्ड टाइम से पीछे हैं शायद, या एक घंटा आगे हैं हम वहाँ पे, या आप आगे ही रहते हैं पीछे या टोरंटो आगे ही रहता है या बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। हमारी बहुत अच्छी हमारी आंटी है मोहिनी आंटी, मोहिनी जी मोहिनी दीदी, वो अभी ज्वाइन नहीं कर सकी, वो उनको आज कोई काम पड़ गया। वो हमारी असल सिंगर है जिनकी आई क्लाउड पे साउंड क्लाउड पे मोहिनी आंटी का नाम लिया और आगे मैं उन्हें बार बार कॉल कर रही थी, उनसे रिक्वेस्ट कर रही थी, तो अब वो ज्वाइन कर रही है। उनकी डेंटिस्ट की अपॉइंटमेंट थी आज। जी हाँ, तो मोहिनी आंटी आज तो हम आपको मिस कर रहे हैं। मोहिनी खोसला के नाम से 3 घंटे का साउंड क्लाउड पे आप लॉग इन करेंगे तो 3 घंटे नॉन स्टॉप आप शब्द भजन सुन सकते हैं। ठीक है मोहिनी दीदी, वेरी नाइस मीटिंग यू। मुझे लगता है मुझे महीने में एक आधी बार आप बुला ही लिया कीजिए आप। मेरा भी यही ख्याल, ये सबकी मेंटल हेल्थ भी ठीक हो जाएगी और बाकी हेल्थ भी, फिजिकल हेल्थ भी ठीक हो जाएगी। मोहिनी आंटी हम सब आपको मिस कर रहे थे। सॉरी माई, क्या करूं, अब डेंटिस्ट के भी पास जाना पड़ता है, क्या करूं। अभी आई हूं, देखा है आपकी कॉल्स, इसके ऊपर भी आई हुई है, फिर घर में भी आई हुई है। जी मैं आपको मिस कर रही। लोका ने की थी कॉल तो मैंने उसे, उस समय मैं डेंटिस्ट के पास थी, मैंने कहा आई एम इन द ऑफिस। जी सॉरी अबाउट दैट, आई मिस्ड अ लॉट। सो मोहिनी आंटी, अब संदीप जी जाने वाले हैं तो आप 2 लाइनें सुना दीजिए ताकि हमें हो कि आपने कुछ सुनाया और उन्होंने सुना। हाय हाय, क्या सुनाऊं, जो दिल से निकले बात निकलेगी। जी, कुछ सुना दीजिए। जी बात निकलेगी। ओके, दूर तक जाएगी। दूर तक ही जा रही है, यहाँ टोरंटो में आप बात निकालेंगे, यहाँ वैंकूवर पहुंच रही है। बात निकलेगी तो फिर दूर तलक जाएगी, लोग भी वजह उदासी का सबब पूछेंगे, ये भी पूछेंगे कि तुम इतनी परेशान क्यों हो, उंगलियां उठेंगी सूखे हुए बालों की तरफ, एक नजर देखेंगे गुजरे हुए सालों की तरफ, चूड़ियों पर भी कई तंज किए जाएंगे, कांपते हाथों पे भी फिक्र कसे जाएंगे, लोग जालिम हर एक बात का ताना देंगे, बातों बातों में मेरा जिक्र भी ले आएंगे, उनकी बातों का जरा सा भी असर मत लेना, वरना चेहरे के तासुर से समझ जाएंगे, चाहे कुछ भी हो सवालात न करना उनसे, मेरे बारे में कोई बात न करना उनसे, बात निकलेगी तो फिर दूर तलक जाएगी, अजीब है जिंदगी की मंजिल, कहाँ चले थे कहाँ पे आए, अजीब है जिंदगी की मंजिल, कहाँ चले थे कहाँ पर आए, न मुस्कुराए न रो सके दिल, कहाँ चले
कहाँ पर आए, अजीब है जिंदगी की मंजिल, कहाँ चले थे कहाँ पर आए। न कोई रास्ता न कर सितम के दीवार है, अरे तो मुश्किल बड़े तो मुश्किल, कहाँ चले थे कहाँ पर आए। अजीब है जिंदगी की मंजिल, कहाँ चले थे कहाँ पर आए। चले थे उल्फत की बेखुदी में, उठा है तूफान जिंदगी में, उठा है तूफान, न कोई कश्ती न कोई साहिल, कहाँ चले थे कहाँ पर आए। अजीब है जिंदगी की मंजिल, कहाँ चले थे कहाँ पर आए। अजीब है जिंदगी की मंजिल, कहाँ चले थे कहाँ पर आए। अजीब है। थैंक यू। बहुत बढ़िया मनी, बहुत एक्सीलेंट। थैंक यू सो मच जी। हम संदीप जी को अब जाने देते हैं, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। थैंक यू, हमारी तो महफिल यहाँ है ही। ओके जी, थैंक यू। थैंक यू संदीप जी फॉर लिसनिंग टू माय सॉन्ग। थैंक यू, थैंक यू, यू इंस्पायर्ड मी। रितु जी ने कहा है ना, साउंड क्लाउड मोहिनी खोसला सुनो फॉर 3 आवर्स, यू विल एंजॉय माय भजन।